बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। मैं हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर ज़फ़र हमीद मलिक। आज आपको इस वीडियो में मेडिसिन बताऊँगा उन पेशेंट्स के लिए जिनको खांसी आती है और खांसी के साथ उनका यूरिन यानी पेशाब निकल जाता है। इस प्रॉब्लम के लिए होम्योपैथिक सिस्टम में बहुत ही मुजर्रब और आजमूदा मेडिसिन है कास्टिकम। ये कास्टिकम आपको किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से बआसानी मिल जाएगी। इसको 30 पोटेंसी में लेना है और इसके 5 ड्रॉप्स आधी प्याली पानी में डालकर कोई भी ऐसा पेशेंट जिसको खांसी के साथ पेशाब के निकल जाने का प्रॉब्लम हो, खा जेंट्स खा लेडीज़, इसको हर 4 घंटे बाद लें, उस वक़्त तक जब तक आपको 50% बेहतरी नहीं आ जाती। 50% बेहतरी आने पर आपने इस मेडिसिन को सुबह शाम कर देना है, यानी दिन में 2 बार। 90% बेहतरी आने पर आपने इस मेडिसिन को दिन में 1 दफ़ा कर देना है और 100% बेहतरी आने पर इस मेडिसिन को आपने मुकम्मल तौर पर छोड़ देना है। मेरी इस वीडियो को एज ए सदका जारिया अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें, हो सकता है किसी का भला हो जाए। ऐसी वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पर मुझे देख रहे हैं तो मेरे अकाउंट को फॉलो कर लें। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।